अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ सब बिल्कुल ठीक-ठाक होंगे और बहुत मज़े में होंगे। आज मैं आपके लिए वेजिटेबल रोल्स की रेसिपी लेके आई हूँ। जैसे-जैसे दिन गुज़र रहे हैं, रमज़ान क जो है वो इख्तिताम को पहुँच रहा है, आखिरी अशरा भी स्टार्ट हो चुका है। तो आप ज़रूर इससे पहले कि रमज़ान ख़त्म हो जाए, तो आप ज़रूर एक बार ये ट्राई कीजिएगा। बहुत आसान और मज़े की रेसिपी है वेजिटेबल रोल्स की और ईज़ी भी बड़े हैं बनाने। ठीक है, इसमें मैंने डिफरेंट वेजिटेबल्स ली हैं, जो-जो आपको पसंद है आप वो ले सकती हैं। मैंने इसमें येलो कैप्सिकम, ग्रीन कैप्सिकम ली है और बंद गोभी का फूल लिया है जो हरी वाली होती है, और एक पर्पल बंद गोभी का फूल लिया है और चाइनीज़ गाजर है और ये सारी वेजिटेबल्स है। ठीक है जी, इनको हमने जो है ऊपर से अच्छी तरह से कट कर लेना है, वॉश करके ये मैंने रखी हुई हैं। और अब जो गाजरें हैं इनका ऊपर से मैं छिलका उतार लूँगी, और जो शिमला मिर्च हैं उनको मैंने कट कर लिया है 4 पीसेस में ना, बड़े-बड़े पीसेस में। मैंने इसको जो है वो चॉपर में करना है बारीक, क्योंकि हाथ से करने लगेंगे तो सारा दिन ही गुज़र जाएगा। इसलिए मैं आपको दिखाऊँगी कि मैं इसको चॉपर में करूँगी, और ये इतनी अच्छी बारीक-बारीक चॉप होंगी ना जैसी रोल्स में होती हैं, और 2 मिनट में आपका ये काम हो जाता है। और अगर आप हाथ से करो तो एक तो अलहदा थकावट होती है और ऊपर से पूरा दिन आपको लग जाता है कटिंग में ही। तो इसलिए आप ये मेरी वीडियो एंड तक आपने देखनी ज़रूर है। तो ये अब मैं बंद गोभी के पीसेस कट कर रही हूँ, वो चॉपर के हिसाब से जितने उसके अंदर चले जाएँगे, उस हिसाब से आपने इनकी कटिंग कर लेनी है। और ये मैं ना ऊपर से बंद गोभी का जो लास्ट वाला पार्ट होता है ना, सबसे ऊपर वाला जो इसका होता है पत्ता, वो तो मैं उतार ही देती हूँ ना, क्योंकि मुझे वो तो से वॉश जितना मर्ज़ी कर लो, मुझे सैटिस्फैक्शन नहीं होती कि वो जर्म्स वाला लगता है मुझे। लेकिन अगर आपको यूज़ करना पसंद है तो आप कर सकते हो। और ये एक अनियन मैं ऐड करना भूल गई थी, बाद में मैंने फिर जल्दी से एक मीडियम साइज़ का अनियन जो है उसको जो है वो कट करके रख दिया। तो ये देखिए अब चॉपर में मैं ये वेजिटेबल्स ऐड कर रही हूँ और ये बारीक-बारीक चॉप हो रही हैं, और ये 2 मिनट में मेरी सारी वेजिटेबल्स जो हैं चॉप हो जाएँगी। ये झटपट से बन जाती हैं, और ये चॉपर्स ने ना ज़िंदगी हमारी आसान कर दी है कि जो कटिंग वाला काम है ना वो हम इसमें इजीली कर सकते हैं। ठीक है, उसके अलावा ये अब कीमा वगैरह चिकन या बोनलेस जो भी हमारे पास मीट होता है उसका कीमा भी हम इन चॉपर्स में ही कर लेते हैं। कबाब के लिए या कोई भी चीज़ हमने बनानी हो जिसके लिए हमें कीमा चाहिए, तो वो इजीली इन चॉपर्स में हो जाता है। तो ये तो एक बड़ा जो है एक वर्थ बाइंग प्रोडक्ट है, तो इसलिए आप ये ज़रूर लें। तो ये देखिए अब मैं आपको इसको बाउल में निकाल के ना दिखाती हूँ कि ये किस तरीके से मेरी वेजिटेबल्स जो हैं चॉप हुई हैं। और ये आप देख सकते हैं कि 1 मिनट लगा होगा, 1 से डेढ़ मिनट, और ये सारी वेजिटेबल्स चॉप हो गई है। बाउल मेरा भर चुका है, और ये देखिए कितनी मज़े की बारीक-बारीक चॉप हुई हैं। इतना ईज़ी, इतनी हाथ से भी बारीक चॉप नहीं होती, चाहे आप सारा दिन भी लगा लें। तो अब हमने करना है कि एक फ्राइंग पैन में मैंने ये 4-5 जवे लहसुन के लिए हैं, और बीच में 2-3 टेबलस्पून ऑयल का ऐड किया। मैंने ऑलिव ऑयल ऐड किया, आप कोई भी ऑयल जो घर में यूज़ करते हैं वो ले सकते हैं। तो बस जैसे ही लहसुन हमारा हल्का-सा कलर पकड़ेगा तो हमने अपनी सारी वेजिटेबल्स जो है इसमें डाल देनी है। वेजिटेबल्स को हमने पकाना नहीं है, बस हमने इसको हल्का-सा ना कि इसमें जितना पानी है ना वो ड्राई हो जाए। ठीक है ना, क्योंकि सब वेजिटेबल्स जो होती हैं उनमें अपना पानी होता है, तो वो इसमें सब ड्राई हो जाएगा, और कुछ हम स्पाइसेस ऐड करेंगे। और बस ये नमक मैंने ऐड किया इसमें 2 टीस्पून ऐड किया, और इसमें मैंने ऐड किया ब्लैक पेपर, ये मैं 2 टीस्पून भर के ऐड कर रही हूँ, और 1 टीस्पून मैं इसमें वाइट पेपर भी ऐड कर रही हूँ। ठीक है जी, 2 टीस्पून सॉल्ट एंड ब्लैक पेपर और 1 टीस्पून वाइट पेपर, ये इसके स्पाइसेस है। आप जो वो होती है रेड चिली क्रश, वो भी आप डाल सकते हैं, लेकिन मैंने नहीं वो ऐड की, वो बहुत स्पाइसी हो जाता है। हाँ, इसमें मैंने 1 टीस्पून ऑरिगेनो ऐड किया, वो बहुत मज़े का लगता है फ्लेवर के लिए, वो ऐड किया। और बस अब इसमें मैं ये ऐड कर रही हूँ 1 टेबलस्पून चिली सॉस, और अब इसमें जाएगा ये सोया सॉस है, ये भी 1 से 2 टेबलस्पून आप वो ऐड कर दें।
और बस ये 1 टेबलस्पून सिरका जाएगा। बस ये इसके स्पाइसेस हैं और अब हमने इसको हल्का-सा पकाना है कि इसका सारा पानी ड्राई हो जाए बस। और इसका कुछ भी नहीं करना और फिर हमने इसको रोल्स बना लेने हैं। तो जब तक ये पकता है, इसका पानी ड्राई होता है, तब तक हम अपना किचन नीट एंड क्लीन कर लेते हैं। अच्छा, मुझे बड़ी उलझन होती है जब मेरे जो सिंक होता है ना बर्तनों से भरा होता है, तो मुझे इतनी खुशी महसूस होती है जब मैं सारे बर्तन वॉश कर लेती हूँ और अपना किचन नीट कर लेती हूँ, तो मेरे भी दिल को तसल्ली हो जाती है। तो ये मुझे आप भी बताइएगा कि आप भी अगर घर में ऐसे काम करती हैं किचन का, तो बर्तन तो साथ-साथ हो जाते हैं। चाहे हमने एक छोटी-सी भी चीज़ बनानी हो ना, तो बर्तन इतने गंदे हो जाते हैं और इतना मेस क्रिएट हो जाता है किचन में, तो जब तक किचन नीट नहीं होता, मेरा काम करने का दिल नहीं करता। तो जब तक वो पानी वेजिटेबल्स का ड्राई होता है, तो मैंने सुकून से बर्तन वॉश करके अपना किचन नीट एंड क्लीन कर लिया था और फिर मेरे दिल को भी तसल्ली हो गई थी। और आप बताएँ, आपके रोज़े कैसे जा रहे हैं? आखिरी इशा स्टार्ट हो चुका है और बस इसी तरह से ये रमज़ान भी तमाम सालों की तरह ये भी रमज़ान गुज़र जाएगा। 1 ही हफ़्ता रह गया है और बस अल्लाह ताला सबके गुनाह माफ़ करे और इस मुबारक महीने के सदक़े सबकी परेशानियाँ और मुश्किलात दूर करें, आमीन। और बस ये मेरा काम तकरीबन कंप्लीट हो चुका है। चलें जी, ये हमारे बर्तन वॉश हो गए हैं। अब हम थोड़ा-सा जो है इसको साफ़ कर लेंगे, अपनी स्लैब्स को, अपने सिंक को। और ये देखें, ये चॉपर भी मैंने साथ ही वॉश कर दिए, तो बस अब इसको नेक्स्ट पे यूज़ कर सकते हैं। बस ये पानी भी ड्राई हो चुका है। जैसे थोड़ा-सा वो ठंडा होगा ना आपका मिक्सचर, तो आपने इसको एक बाउल में निकाल लेना। मुझे जल्दी थी इसलिए अभी धुएँ नहीं करे और मैंने गरम-गरम ही डाल लिया था। बस अब इसको हमने जो है रोल्स में कैसे कन्वर्ट करना है वो मैं आपको बताती हूँ। अच्छा, ये मैंने ना मोज़रेला और चेडर चीज़, ये आप देख सकते हैं एक ट्रे में क्रश करके रखी हुई, कद्दूकश करके रखी हुई है, ठीक है जी। आप ये ऑप्शनल है, लेकिन मुझे और मेरे घर में पसंद करते हैं कि ऐसे रोल्स में या समोसों में ना चीज़ हो, तो वो मज़े की लगती है, तो इस तरीके से आप डाल सकते हैं, ठीक है जी। और अगर नहीं डालना चाहते तो सिंपल आप वेजिटेबल समोसे बनाएँ, वो भी बड़े अच्छे लगते हैं। तो ये अपनी-अपनी पसंद की बात है। बस इसको हम जो है एग के साथ इसको बंद कर देंगे रोल्स को और ये हमारे जो हैं ज़बरदस्त से रोल रेडी होते जाएँगे। अब इतने से मिक्सचर से आपके कितने रोल्स बन सकते हैं जिसका हिसाब नहीं है। क्योंकि इफ्तारी के टाइम पे फ्राइंग चीज़ें जो होती हैं वो ज़्यादा पसंद की जाती हैं। बच्चे बड़े सब जो है ना, सबसे पहले इफ्तारी के बाद फ्राई चीज़ को ही जो है वो खाते हैं। चाहे जितनी मर्ज़ी आप चाट बना लें, चाहे जितने मर्ज़ी आप दही भल्ले बना लें। पकोड़े, रोल, समोसे, ये चीज़ें जो है सबसे पहले लोग खाना पसंद करते हैं। इसलिए ये बनाना तो हमारे लिए मस्ट होता है ना, कि रमज़ान में तो ये बनती ही बनती हैं। तो ये देखिए जी, रोल्स हमारे सारे रेडी हो गए हैं। इसको अब आप फ्रीज़ करें और फिर जब चाहे फ्राई करें, तो ज़रूर आपने घर में ट्राई करने हैं। बहुत मज़े के बने थे और मुझे बताना है आपने कैसे बने। मैं मिलूँगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में और मुझे ज़रूर कमेंट करके बताया करें कि क्या आप मेरी रेसिपीज़ ट्राई करते हैं या नहीं। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।